सो गाइस यहाँ पे चल रहा है फ़ोटोशूट। अभी सभी जो लेडीज़ हैं आ रही हैं, कुछ आ रहे हैं और कुछ लोग फ़ोटोशूट करवा रहे हैं यहाँ पे। सब लोग बिजी है अपने अपने उसमें। बहुत ज़्यादा बारिश आ चुकी है और इस बारिश में वीडियो बन रही है। जो भी अक्सर जो भी अक्सर होएगा ਤੁਸੀਂ उससे कोई ट्रेडिशनल बोली या कोई गीत सुना प्लीज। और सभी लोग यहाँ पर इसके नीचे हैं और हम लोग यहाँ बारिश में काम कर रहे हैं। बारिश में कोई गीत प्लीज। हाँ जी, किसी और को आता है कटू से कोई। तो ये है तीज का त्यौहार और बारिश में मेरे कैमरे लगे हुए हैं वहाँ पे। एक वो कैमरा मैंने एक कंगा, एक वो पीछे है, एक और है। यहाँ पे सारा त्यौहार जो है वो खराब हो चुका है।